गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अज राजी आप यूनिट नंबर 3 शुरू कर। गुड मॉर्निंग सारे नू, अज आप यूनिट नंबर 3 स्टार्ट करांगे। अपनिया दो यूनिट्स कंप्लीट हो गया ने, उन्हां दा तुसी होमवर्क कंप्लीट कर लेना है सारे ने। अपनी नोटबुक्स ते जो भी असैसमेंट आ उहदी जां जो भी उसदे क्वेश्चन बनते ने, अगर किसी ने कोई डाउट होया मैथों पूछ लियो, ठीक है। मैं क्वेश्चन तुहानू दस दूंगी किहड़े किहड़े तुसी करने ने। तो अज जी आप यूनिट नंबर 3 शुरू करांगे, वो अपनी कंप्यूटर उत्ते बेस आ, जिहदा नाम इनफॉर्मेशन एंड कम्यूनीकेशन टेक्नोलॉजी स्किल है, जिन्हों असी शॉर्ट दे विच ICT भी कहिंदे आ। तो इस दे अपने कोल 4 सैशन ने। हुण तुसी मैनू इदां दसो वी आप सारी यूनिट कंप्लीट कर लिए कि सिर्फ 2 सैशन करिए, उस तो बाद तुसी अपना जो भी थोड़े अपना की कहिंदे हुंदे होलीडे होमवर्क आ वह करना गा, ठीक है। ये तुसी मैनू दस दो भी 2 सैशन करने हैं कि 4 करने हैं, तुसी कंप्लीट यूनिट करनी है मीनस, ठीक है। वो आप एंड दे विच डिस्कस कर लांगे जो सारे स्टूडेंट्स आ गए। हुण 8 जवाक आए ने, ओके। तो हुण मैं फिर सैशन शुरू करन लगी हाँ। जिहड़ा अपना सैशन नंबर 1 है वह हैगा बेसिक कंप्यूटर ऑपरेशंस, मतलब जो साडा मैम 2 सैशन, चलो ठीक है, आप 2 सैशन कर लांगे ये, ठीक है। हाँ जी, तो सैशन नंबर 1 है बेसिक कंप्यूटर ऑपरेशन, ठीक है, जिस दे विच ICT दी फुल फॉर्म की हुंदी है, इनफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है। जिहड़ा ICT हुंदा गा, इस दे विच इहदे विच मतलब बहुत सारे मैथड्स हुंदे ने, टूल्स हुंदे ने, ठीक है, जिहड़े कि किस दे रिलेटड हुंदे ने, डाटे नूं किवें स्टोर करना, किवें रिकॉर्ड करना, किवें इनफॉर्मेशन नूं असी डिजिटली सेंड करना, ठीक है। हुण वर्ड जिहड़ा आ गया डिजिटली, जे आपां डिजिटली आपां इनफॉर्मेशन नूं सेंड करदे, इट मीनस असी टेक्नोलॉजी दी हेल्प लैने आ, जिवें कि मोबाइल कंप्यूटर टैबलेट हो गया, ठीक है। अगर असी डिजिटल नूं छड के ऐं कहीए भी इनफॉर्मेशन नूं असी किवें सेंड कर सकदे आ, तां इनफॉर्मेशन नूं असी मैनुअली सेंड कर सकदे, जिवें कि आपां पहला पोस्टल यूज़ करदे सी, पोस्टल लैटर्स जिहड़े पोस्ट ऑफिस तों आउंदे हुंदे सी, ठीक है। ਤਾਂ ਬਟ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਆ, ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਜੋ ਵੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਡਿਜੀਟਲੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਟੋਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਈ ਤਰੀਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਲਿਖ ਕੇ ਪੇਪਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖ ਕੇ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਕੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ, ਟਾਈਪਰਾਈਟਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਸਟੋਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਡਿਵਾਈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਡਿਜੀਟਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਨ ਡਰਾਈਵ 'ਚ ਸਟੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਚਾਹੇ CD 'ਚ ਸਟੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੂਗਲ ਡਰਾਈਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਟੈਕਨੀਕਲੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਿਦ ਦਾ ਹੈਲਪ ਆਫ ਕੰਪਿਊਟਰ ਜਾਂ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਟੈਬਲੇਟ, ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਜੀਟਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ICT ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਡਿਵਾਈਸਿਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਡਾਟਾ ਸਟੋਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਟੈਬਲੇਟ ਹੋ ਗਏ, ਸਮਾਰਟਫੋਨ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਲੈਪਟੋਪ ਹੋ ਗਏ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਫਿਗਰ ਦੇਖੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਇਮੇਜਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ICT ਸਕਿੱਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਫੈਮਿਲੀ ਅਤੇ ਫਰੈਂਡਸ ਨੂੰ ਕਨੈਕਟ ਰਹਿਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਨੈਕਟਡ ਰਹੀਏ। ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਫਰੈਂਡਸ ਜਾਂ ਫੈਮਿਲੀ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਾਏ ਇੰਟਰਨੈਟ ਕਨੈਕਟ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਸਮਾਰਟਫੋਨਸ 'ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਚੈਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਹਰ ਇੱਕ ਪਰਸਨ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ICT ਸਕਿੱਲਸ ਅਪਣਾਉਣ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਅਪਡੇਟ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਪਡੇਟ ਮਤਲਬ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਨੌਲੇਜ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਮੰਨ ਲਓ ਅੱਜ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੋਬਾਈਲ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਕਈ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਮਤਲਬ ਨੌਲੇਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਉਹ ਕੀ ਨੇ, ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੋਂ ਪਿਛੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅਪਡੇਟਡ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਲੇਟੈਸਟ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਐਂਡ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੇਖੋ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇੱਕ ਟੈਕਨੀਕਲ ਡਿਵਾਈਸ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਲਈ ਉਹਨੂੰ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਅਪਡੇਟ ਹੋਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਫੋਨ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਫੋਨ ਦਾ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਐਂਡਰੋਇਡ ਫੋਨ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੋ,
ठीक है, अगर एप्पल का फोन चला रहे हैं तो वो iOS ओपरेट अपना ओपरेटिंग सिस्टम होंगे, तो टाइम टू टाइम हर एक चीज़ को वधिया बनाने वास्ते जिहड़े वो बैकएंड से काम करते होंगे ने लोग उसनू अपडेट करते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नू, ठीक है। जिवें व्हाट्सएप की एग्जाम्पल ले लो, पहला वीडियो कॉल नहीं होंगी सी, ऑडियो कॉल नहीं होंगी सी, पहला की होंगी सी कल्ली चैटिंग होंगी सी, फिर की हो लगे रिकॉर्ड अपना वॉइस नोट्स भेजते हैं वो आ गए, ठीक है, फिर स्टिकरस आ गए, फिर वीडियो कॉल होने लग गई, ठीक है, फिर ऑडियो कॉल, फिर स्टेटस आने लग गए, यानी कि उन्होंने हौली हौली एप्लीकेशन की किया अपडेट किया, ठीक है। तो हर एक चीज़ में जो आप यूज़ करते हैं तो उस कुछ जो आप चेंजेस करते हैं टाइम टू टाइम तो उसको आप अपडेशन कहने। अगे गल करते हैं कंप्यूटर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, ठीक है। अपन पता है कि सॉफ्टवेयर जिहड़े हुंदे ने जिवें अपन छोटे हुंदे तो पढ़ाया कि जिहनू असी देख नहीं सकते छू नहीं सकते वह सॉफ्टवेयर आ, तो जिहनू असी छू सकते हैं वह हार्डवेयर आ, ठीक है। बट कहिंदे ने मेन डेफिनेशन की हुंदी है, भी साडा जिहड़ा कंप्यूटर है वह दो चीज़ों तो मिल के बनया हुंदा है, दैट इज़ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। जिहड़े फिजिकल पार्ट्स हुंदे ने, फिजिकल पार्ट्स की हुंदे ने जिन्हां नूं असी छू सकते हैं, जिवें कि मोनीटर, ठीक है, सी दा अपनी CPU दा कैबिनेट हो गया, कीबोर्ड हो गया, मदरबोर्ड हो गया, जिन्हां नूं असी छू सकते हैं दैट इज़ कॉल्ड की आणगे हार्डवेयर, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर की हुंदा गा, उस तो बाद सॉरी पहला आप हार्डवेयर ही पढ़ते हैं। हार्डवेयर की हुंदी है, एक मशीनरी डिवाइस होंदी आ, एक मशीनरी होंदी आ जो कि मशीन तो बनी होंदी आ, जिवें कि कीबोर्ड हो गया, मोनीटर हो गया, CPU हो गया, ठीक है। हुण एक होर पार्ट है अपना अपने कंप्यूटर दा, वो की है सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर की हुंदा गा, यह हुंदा गा वी कैन नॉट सी इट, इट मेक्स द हार्डवेयर वर्क द वे वी वॉन्ट, ठीक है। जिहड़ा सॉफ्टवेयर है ये हार्डवेयर नूं कमांड दिंदा है कि भी तू किवें काम करना है। फॉर एग्जाम्पल असी प्रिंटर की एग्जाम्पल लेने, हम प्रिंटर की एक हार्डवेयर डिवाइस है, बट जदों तक असी प्रिंटर का सॉफ्टवेयर अपने सिस्टम के विच इंस्टॉल नहीं करांगे उदों तक उन्हें काम नहीं करना। जिवें ही प्रिंटर की CD दे नाल असी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लिया, फिर असी चाहे उन्हें कोई भी कमांड दीए, चाहे चार कापियां दीए, चाहे फोटो कॉपी दीए, वो अपने आप उसनू ओबे करेगा एंड उस तो बाद वो उसका प्रिंट आउट कढ़ेगा। हुण कहिंदे जिहड़ा मोनीटर हुंदा गा वो की है, एक फिजिकल डिवाइस है तो हार्डवेयर है। वैन वी स्टार्ट अ प्रोग्राम, फॉर एग्जाम्पल मान लो कहिंदे कोई गेम असी चलाने तो वो डिस्प्ले ते आ जाती है, जिवें कि मैंने मोनीटर की प्रिंटर की एग्जाम्पल दी आ, उमी इन्होंने इतने मोनीटर की एग्जाम्पल दी हुई है थोनू, ठीक है। भी जो आप कोई गेम चलाने तो वह अपने आप डिस्प्ले हो जाती है मोनीटर के उत्ते। अगे गल करते हैं मोबाइल डिवाइस, ठीक है। मोबाइल डिवाइस की होंगी है, जिमें कि अपने स्मार्टफोन हो गए या टैबलेट हो गए, इन्हों असी कंप्यूटर सिस्टम भी कहने हैं, जिदे हार्डवेयर तो सॉफ्टवेयर होंगे गा। इन के साइज़ की होंगे ने, छोटे होंगे ने, ठीक है। अपने कंप्यूटर सिस्टम तो इन्हों साइज छोटे होंगे ने, इस करके असी इन्हों हैंड हेल्ड डिवाइस भी कहने। इन कहते जोड़े भी सॉफ्टवेयर होंगे ने उन्होंने असी ओपरेटिंग सिस्टम कहने। This is the software that start working as soon as we switch on the computer. ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਫੋਨ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, OS ਜਾਂ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਸਾਡਾ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਹੀ ਖਰਾਬ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਜੋ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੈ ਉਹ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਪਾਏਗਾ, ਸਾਡਾ ਫੋਨ ਸਟਾਰਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ, ਜਿਵੇਂ ਲੈਪਟੋਪ ਅਤੇ ਡੈਸਕਟੋਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੱਸੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਉਬੰਤੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਾਈਕਰੋਸੋਫਟ ਵਿੰਡੋ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਕ OS ਹੋ ਗਈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਬੰਤੂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਆਪਾਂ ਮਤਲਬ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਗਾ। ਅਤੇ ਮਾਈਕਰੋਸੋਫਟ ਵਿੰਡੋਜ਼ ਜਿਵੇਂ Windows 8, 10 ਹੋ ਗਈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ Mac OS ਮਤਲਬ ਐਪਲ ਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੋਬਾਈਲ ਡਿਵਾਈਸ ਕਹਿੰਦੇ ਆਲਸੋ ਹੈਵ ਐਨ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ, ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਵੇਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਮੋਬਾਈਲ ਦਾ ਵੀ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀਵੋ ਦਾ ਫੋਨ ਹੈ ਜਾਂ ਓਪੋ ਦਾ ਫੋਨ ਹੈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਰੀਅਲਮੀ ਦਾ ਫੋਨ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਐਂਡਰੋਇਡ ਫੋਨ ਹੋਣਗੇ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ iPhone ਹੈ
ਤਾਂ ਉਸਦਾ ਜਿਹੜਾ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਹੋਏਗਾ ਉਹ iOS ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੋਏਗਾ। ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਰਲਸ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਕੁ ਨੌਲੇਜ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਐਂਡਰੋਇਡ ਫੋਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਆਪਣੇ ਕਿਹੜੇ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਆਈਫੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਗੂਗਲ ਦੇ ਫੋਨ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਗੂਗਲ ਦੇ ਫੋਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਐਂਡਰੋਇਡ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੀਆਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਹੁਣ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਬਰਾਊਜ਼ਰ ਹੋ ਗਏ, ਬਰਾਊਜ਼ਰ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਬਰਾਊਜ਼ਰ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਈ, ਕੋਈ ਜਣਾ ਦੱਸ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਕਰੋਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਵੇਂ ਗੇਮਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਆਫਿਸ ਟੂਲਸ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਆਫਿਸ ਟੂਲਸ ਕਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ MS ਵਰਡ, ਐਕਸਲ, ਪਾਵਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋ ਗਏ। ਹੁਣ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਆ ਕੰਪਿਊਟਰ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਪਾਵਰ ਬਟਨ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਪਾਵਰ ਬਟਨ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਹਾਂਜੀ ਪਾਵਰ ਬਟਨ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਰਾਜੇ, ਦੱਸੋ ਕੋਈ ਜਣਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਜਣਾ, ਜਲਦੀ ਦੱਸੋ, ਫਿਰ ਕਲਾਸ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਟਾਈਮਿੰਗ ਥੋੜ੍ਹੀ ਰਹਿ ਗਈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਰਾਜੇ, CPU CPU ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਪਾਵਰ ਬਟਨ, ਉਹ ਦੂਸਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪਾਵਰ ਬਟਨ ਹੁੰਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, CPU ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਮੋਰਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਠਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਫਾਦਰ ਨੂੰ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮਤਲਬ ਸੋਰੀ ਇਗਜ਼ੈਂਪਲ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਮੋਰਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਠਦੇ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਪਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਹਿਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੈਨ ਯੂ ਡੂ ਇਟ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਰ ਸਕੋਗੇ, ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਨੋਰਮਲੀ ਯੂ ਵੁੱਡ ਡੂ ਸਮ ਡੇਲੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਐਂਡ ਗੈਟ ਰੈਡੀ ਫੋਰ ਬਿਫੋਰ ਯੂ ਸਟਾਰਟ ਵਰਕਿੰਗ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਉੱਠੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਪਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਕਹਿਤਾ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਰ ਪਾਓਗੇ, ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਵਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਮੋਰਨਿੰਗ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਐਕਟਿਵ ਹੋ ਸਕੇ। ਉਵੇਂ ਹੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੈ, ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਸਨੂੰ ਸਵਿੱਚ ਔਨ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਿਕ ਓਪਰੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਜਾਂ ਬੇਸਿਕ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਸਕੇ, ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਉਹ ਮਤਲਬ ਐਕਟਿਵ ਹੋਏਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਉਸਦੀ ਡੈਸਕਟੋਪ ਦੀ ਸਕਰੀਨ ਆਏਗੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਾਵਰ ਬਟਨ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ CPUs ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਪਾਵਰ ਬਟਨ ਨੂੰ ਸਵਿੱਚ ਔਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਓਪਰੇਟਿੰਗ ਸਿਸਟਮ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਨੈਕਸਟ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਸਿਕ ਫੰਕਸ਼ਨ ਪਰਫੋਰਮਡ ਵੈਨ ਅ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਟਾਰਟ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਸਿਕ ਫੰਕਸ਼ਨਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੇਸਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਰਨ ਕਰਦਾ ਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ BIOS ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦਾ ਪੂਰਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਬੇਸਿਕ ਇਨਪੁੱਟ ਐਂਡ ਆਊਟਪੁੱਟ ਸਿਸਟਮ। ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੂੰ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਬੇਸਿਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਰਨ ਕਰਦਾ, ਇਟ ਮੀਨਸ ਉਹ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜੋ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਹੈ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਦਿੱਕਤ ਹੋਏਗੀ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੀਨ ਖੜ ਜਾਏਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਕੰਪਿਊਟਰ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸੈਲਫ ਟੈਸਟ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ BIOS ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸੈਲਫ ਟੈਸਟ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੈੱਟ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਗੱਲ ਲੌਗਇਨ ਐਂਡ ਲੌਗਆਊਟ ਦੀ। ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਆਪਾਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਯੂਜ਼ਰ ਨੇਮ ਅਤੇ ਪਾਸਵਰਡ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੌਗਇਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ID ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਟੀਚਰਸ ਰਾਹੀਂ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਰਸਨਲ ਕੰਪਿਊਟਰ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਘਰੇ, ਤਾਂ ਜੋ ਵੀ ID ਤੁਸੀਂ ਲਗਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ID ਫਿਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਸਵਰਡ ਆਪਣਾ ਫਿਲ ਕਰਕੇ, ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਡੈਸਕਟੋਪ ਦੀ ਸਕਰੀਨ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਖਤਮ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਸ਼ਟਡਾਊਨ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਲੌਗਆਊਟ ਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਲੌਗਆਊਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਵੀ ਲੌਗਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਕਾਊਂਟ ਉਸਨੂੰ ਲੌਗਆਊਟ ਕਰਕੇ ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਸਨੂੰ ਸ਼ਟਡਾਊਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ।
उस तो बाद राजे शटिंग डाउन आ डिवाइस उही सारी चीज़ा दसिया हुई जी मैं थोड़ा दसिया भी अपने डिवाइस में तुम्हें किमें शटडाउन करना है तो सारे बच्चे आता ही है। उस तो बाद आप गल करते हैं कीबोर्ड की। ठीक है, कीबोर्ड की है, एक साड़ी इनपुट डिवाइस है जिसके असी की होंगे ने टैक्सट होंगे ने नंबर होंगे ने एंड कमांड्स होंगे ने कंप्यूटर दियाँ। ठीक है, जो भी असी कोई भी टाइपिंग का काम करना है तो असी कंप्यूटर यूज़ करते हैं जिते कि इतने तुम देख सकते हो डायग्राम के जिहड़ी फंक्शन कीज़ ने उन्हूं येलो सिंबल दे नाल डिनोट किया गया गा एंड ग्रीन वाली कमांड कीज़ ने एंड ओरेंज वाली नैविगेशन कीज़ ने ब्ल्यू वाली साड़ी कंट्रोल कीज़ ने एंड येलो वाली विंडो कीज़ एंड रेड वाली साड़ी पंक्चुएशन कीज़ ने एंड ब्ल्यू वाली नैविगेशन ते पर्पल वाला न्यूमेरिक कीबोर्ड कीपैड सॉरी। हम सब तो पहला कहिंदे आपां फंक्शन कीज़ की गल करते हैं। फंक्शन कीज़ साड़ियां होंदियां ने F1 तो लेके F12 तक होंदियां ने जिन्हां दा एक बेसिक काम होंदा है जो कि एक बेसिक फंक्शन परफॉर्म करदियां ने। ठीक है, इन्हां नूं असी एवें नहीं हैगा जिवें आपां A प्रेस कर ली B प्रेस कर ली उदा नहीं, इन्हां दा एक स्पेशल काम होंदा है इस करके इन्हां नूं फंक्शन दिते हुए ने एक तो लेके मतलब यह 12 फंक्शन परफॉर्म करदियां ने। जिवें कि F5 सानूं सारयां नूं पता है कि जो भी असी कोई भी पावर पॉइंट तैयार करते हैं स्लाइड शो देखने लई असी F5 प्रेस करते हैं। ठीक है, उसी तरह अगे गल करते हैं कंट्रोल कीज़। कंट्रोल कीज़ की होंगे जिन्हां कोल कोई कंट्रोल होंदा है। ठीक है, इहदे विच की होंदे आ साडे कोल कंट्रोल शिफ्ट स्पेस बार अल्ट कैप्स लॉक एंड टैब्स होंदियां ने। इन्हां नूं असी इन्हां दा भी एक स्पैशल काम होंदा है जिहड़ा कि डिपेंड करदा हुण जिहड़ी कल्ली कंट्रोल की आ उह कल्ली काम नहीं करदी, उह विद द हैल्प ऑफ अदर की काम करदी। जिवें कंट्रोल प्लस एस करते तां सेव हो गया, कंट्रोल प्लस एफ करते तां फाइल ओपन हो जाएगी। ठीक है, कंट्रोल प्लस जे करते तां जस्टिफाई हो जाएगा। ठीक है, इदां जां कंट्रोल प्लस वी करते तां पेस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक दूजे के कॉम्बीनेशन नाल चलदियां ने जिवें शिफ्ट होगी अल्ट होगी स्पेस बार स्पेस लई हुंदी आ कैप्स लॉक हुंदी आ कैपिटल अपने जो भी तुसी वर्ड लिखने चाहते हो तो टैब की हुंदी आ टैब की हुंदी आ स्पेस बार तो डबल जदों असी स्पेस देना चाहते हाँ तो यह टैब दबांगे। जे आपां स्पेस बार दबते तो एक स्पेस आएगी बट जदों टैब दबांगे तो स्पेस बार तो डबल स्पेस लेंदी आ। ठीक है, उस तो बाद एंटर की हुंदी आ एंटर की हुंदी आ जिनू असी रिटर्न की भी कहिंदे सी। ठीक है, ये डिपेंड करती है ब्रांड ऑफ द कंप्यूटर जिहड़ा भी असी यूज़ करते हैं। ठीक है, इहदा काम की हुंदा गा करसर नू मूव करन दा जां जदों भी असी कोई नवीं लाइन स्टार्ट करनी है तो असी एंटर की प्रेस करते हैं। इस दे विच अगर कई कोई कमांड्स होंदियां ने उहनां नू असी यूज़ करते हैं विद द हैल्प ऑफ एंटर की एंड उस तो बाद पंक्चुएशन कीज़ होंदियां ने जिन्हां नू असी विराम चिन्ह कहने हैं। इस दे विच की हुंदा है एक मिनट, हाँ जी, पंक्चुएशन कीज़ हो गए जिमें कि कोलन सैमी कोलन या क्वेश्चन मार्क या सिंगल कोटेशन लानी है या डबल कोटेशन मार्क जो तुम लगाने होंगे ने उदो तुम पंक्चुएशन कीज़ की वरतों करते हो। नैविगेशन की, नैविगेशन की मतलब बेटा कौन है इस दे उत्ते अवनीत कौर पेन ना यूज़ करो। हाँ जी, नैविगेशन कीज़ की होंदिया ने जिहड़ी सानू की कुछ नैविगेट करके दस दियां ने। ठीक है, जिमें कि नैविगेशन मैप होंदे ने जो आप मैप ऑन करने गूगल मैप वह सानू दसदा है लैफ्ट जाना है राइट जाना है, उमें नैविगेशन कीज़ केड़ियां होंदे ने होम एंड पेज अप एंड पेज डाउन। जदों असी होम प्रेस करते हैं तो असी अगर कोई पेज खोलिया होया तो असी बिल्कुल उसकी स्टार्टिंग ते चले जाने हैं, एंड प्रेस करांगे तो बिल्कुल पेज के एंड ते चले जावांगे। उसी तरह पेज नू अप या डाउन करना है तो असी विद द हैल्प ऑफ नैविगेशन कीज़ असी कर सकते हैं। कमांड कीज़ केड़ियां होंदियां ने, कमांड कीज़ ओ वालियां होंदियां ने जिस तरह ही असी कमांड देने हैं जिवें इंसर्ट की कमांड डिलीट की कमांड या बैक स्पेस की कमांड होगी। जदों साड़ी कहिंदे इंसर्ट की टर्न होन हुंदी है उदों ही असी की करते हैं करैक्टर्स नू ओवरराइट कर सकते हैं, मतलब उन्हां नू हटा के कुछ होर लिखना ओवरराइट हो जाएगा। ठीक है, उसी तरह डिलीट की करती है टैक्सट नू रिमूव करती है, बैक स्पेस दे नाल असी टैक्स दे जो भी लिखा हुंदा बैक करके उसनू रिमूव कर सकते हैं, बट अगर असी नू इकट्ठा ही डिलीट करना चाहते हाँ तो असी की कर सकते हैं डिलीट की प्रेस कर सकते हैं। ठीक है,
उस तो बाद विंडो की होंगी है, विंडो की एक छोटा जहा सिंबल बनया हों गा कंट्रोल बटन के कोल या स्पेस बार के कोल हों है, जिसनों असी प्रेस करते हैं तो साड़ी जो स्टार्ट वाला जिस दे विच एक्सेसरी प्रोग्राम्स लिखे होंगे ने वह वाला ही साड़ा पोर्शन ओपन हो जाता है। अगे गल करते हैं अपने माउस की, तो माउस तुसी देख रहे हो कि माउस की बनतर कुछ इस तरह की होंगी है, जिसके दो बटन होंगे ने राइट क्लिक एंड लैफ्ट क्लिक एंड उस तो बाद एक स्क्रोल बटन होंगे है। ठीक है, तो यह तो सारे पता है कि जिहड़ा साडा माउस है वह इनपुट डिवाइस है, तो यह दूजा नाम की है पॉइंटिंग डिवाइस। ठीक है, तो पॉइंटिंग डिवाइस नाल भी इसनों असी रैफर कर सकते हैं। माउस बेसिकली जदों किसी ऑप्शन सिलेक्ट करना हुंदा है जा असी करसर जा ड्रैग वगैरह करना हुंदा है उदों असी इसनों यूज़ करते हैं माउस नूं। इस दे विच कुछ मीनस दसे गए ने फंक्शन जा इफेक्ट, पहला आंदा है रोल ओवर और होवर। ठीक है, सम एक्शन कैन बी डन बाय सिंपली रोलिंग ओवर और होवरिंग ओवर एन आइटम। वैन यू ब्रिंग द माउस ओवर अ फाइल इन फाइल एक्सप्लोरर इट विल शो द डिटेल्स ऑफ द फाइल। ठीक है, मतलब जिहड़ा हुंदा है रोल ओवर या होवर की हुंदा है, मान लो तुसीं किसी भी फाइल उत्ते करसर लेके जाने हो जदों उसकी डिटेल्स दसदी है, जिवें ओपन डॉक्यूमेंट स्प्रैडशीट इंग्लिश मार्क्स। ठीक है, तो जदों आपां किसी भी फाइल उत्ते ऐ करसर लेके जाने हां जदों उसनूं डिटेल्स दसदी है उसनूं असीं रोल ओवर या होवर कहने हां। राजे थोड़े नैट च प्रॉब्लम ना होवे, इधरों मेरा माइक तो ऑन है। उस तो बाद है पॉइंट एंड क्लिक। पॉइंट एंड क्लिक का मतलब की हुंदा है, किसी चीज़ के उत्ते पॉइंटर लेके जाना दैन क्लिक करना। कहिंदे एज यू मूव द माउस ऑन योर डेस्क अ पॉइंटर मूव्स कोरसपोंडिंग ऑन यूअर स्क्रीन। ठीक है, जिमें जिमें आप कहें अपना जो भी माउस है उसमें जो हिलाने रहने तो साडा जो करसर है वह भी हिलता रहता है। ठीक है, तो माउस अलाउज यू सिलेक्ट एन आइटम ऑन द स्क्रीन। ठीक है, तो जिहड़ा माउस का जिहड़ा पॉइंटर हुंदा है जा स्क्रीन हुंदी है वह सानू की करती है, मतलब सानू अलाउ करती है कि तुसी केड़ी आइटम नू सिलेक्ट करना चाहते हो। ड्रैग एंड ड्रॉप की हुंदा है, ड्रैग मतलब ड्रैग एंड ड्रॉप जदों तुसी माउस की हेल्प दे नाल किसी चीज़ नू सिलेक्ट करके किसी होर पासे करना है। ड्रैग मतलब उनू चकना, ड्रॉप मतलब उन्होंने सुटना। मान लो तुसी कोई फाइल अपलोड कर रहे हो, ठीक है, मान लो तुसी कोई फॉर्म भर दे हो, उहदे विच उह कहिंदा है भी तुसी कोई PDF फाइल अपलोड करनी है, मान लो थोड़ी मार्क्सशीट की करनी है, तो तुसी उसनू ड्रैग करोगे। दो ऑप्शन होंगे, जां तां सिलेक्ट ओपन करके सिलेक्ट कर लो फोल्डर, अदरवाइज़ की हुंदा है माउस की हैल्प नाल उन्होंने सिलेक्ट करके ऐ जदों घुमाओगे तो वह ड्रैग होएगा जिवें देख रहे हो। दैन उस तो बाद जिते उन्होंने छड़ोंगे वह उत्थे ही जाके फिट हो जाएगा, उन्होंने असी ड्रॉप कहने। ठीक है, डबल क्लिक की हुंदा है, डबल क्लिक का मतलब हुंदा है जदों तुसी कोई फोल्डर ओपन करना चाहते हो तो तुसी डबल क्लिक करते हो, अदरवाइज़ राइट क्लिक करके भी ओपन कर सकते हो। ठीक है, ये थोड़ा की सी अज का सैशन सी, हुण इस दे विच आपां एक्टिविटी देखते हैं। हाँ जी, सारे ने आंसर देना गा। पहला हैगा विच ऑफ द फॉलोइंग फंक्शन इज़ नॉट परफॉर्म्ड यूजिंग अ माउस। ठीक है, इन्हां दे विच ओह केड़ा फंक्शन है जिहड़ा कि माउस द्वारा नहीं किया जा सकता। टर्न ऑन, होवर, राइट क्लिक, ड्रैग एंड ड्रॉप। नहीं नहीं, जिहड़ा नहीं किया जा सकता, टर्न ऑन। हाँ जी, टर्न ऑन आ रहा जी, टर्न ऑन। ठीक है, होवर भी पढ़िया, राइट क्लिक भी पढ़िया एंड ड्रैग एंड ड्रॉप भी पढ़िया अपने। उस तो बाद कहिंदा व्हाट इज़ द टर्म यूज्ड व्हेन यू प्रेस एंड होल्ड द लेफ्ट माउस कीज़ एंड मूव द माउस अराउंड। ठीक है, वो केड़ी चीज़ है जदों तुसी माउस नू प्रेस करते हो तो होल्ड करके रखते हो माउस की की नू एंड मूव करते हो माउस नू इधर इधर, उन्हूं असी की कहने हैं हाईलाइटिंग, मूविंग, सिलेक्टिंग और ड्रैगिंग। हाँ जी, हाँ जी, ड्रैगिंग आएगी। बी आंसर सही है, अमनप्रीत दा आया सी। ठीक है, नेक्स्ट है हेयर आर द स्टेप्स दे दैट टेक प्लेस वैन स्टार्टिंग अ कंप्यूटर, रीअरेंज द स्टेप्स इन द करैक्ट ऑर्डर। तुसी आपां नूं कुछ स्टैप दसे हुए ने जदों असीं कंप्यूटर नूं स्टार्ट करते हैं तुसी उसनूं रीअरेंज करना है। पहला, सब तो पहला की आएगा,
पहला ऑप्शन पढ़ दिया मैं, डेस्कटॉप अपीयर आफ्टर लॉगिन, लॉगिन स्क्रीन, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ऑपरेटिंग सिस्टम स्टार्ट, वेलकम स्क्रीन। सब तो पहला की आएगा? हाँ जी, सब तो पहला ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा, उस तो बाद पावर ऑन, हाँ जी उस तो बाद पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, हाँ जी लॉग इन स्क्रीन, हाँ जी हाँ, देन हाँ एंड पे आएगी वेलकम स्क्रीन अपीयर्स। ठीक है,